हम ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम पर चर्चा करेंगे कि ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम अंडरग्राउंड कोल माइंस में हम क्यों यूज करते हैं, क्या उसका लॉजिक है, इसके क्या फायदे हैं और ओवरऑल ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम होता क्या है। क्योंकि ब्लास्टिंग से होने वाली बहुत सी घटनाओं को इस कार्ड सिस्टम के माध्यम से रोका जा सकता है। तो ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम का लॉजिक क्या, ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या, ऑब्जेक्टिव या पर्पस क्या है ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम का। ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम का उद्देश्य यह है कि कई बार जो हम मुंह से बोलते हैं, जिसको वर्बल कम्युनिकेशन बोलते हैं, उसके चलते कई बार मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाता है और गलतियां हो जाती, भूल चूक हो जाता है। ये करना था, नहीं किया, ये ओमिशन हो गया, ठीक है। तो ये जो मानवीय भूल है, जो गलतियां हैं, उसको ब्लास्टिंग ऑपरेशन में कम करने के लिए ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम को 1996 में डीजीएमएस के द्वारा सर्कुलर नंबर 4 के माध्यम से कोल इंडस्ट्री को अवगत कराया गया, ताकि इस सिस्टम से ब्लास्टिंग ऑपरेशन में सुरक्षा को सुनिश्चित किया जा सके। तो क्या ऑब्जेक्टिव है इसका? टू एलिमिनेट एरर्स एंड ओमिशन ऑफ ह्यूमन एलिमेंट्स ड्यूरिंग ब्लास्टिंग ऑपरेशन। ब्लास्टिंग ऑपरेशन के दौरान जो त्रुटियां होती, गलतियां होती, भूल चूक होती है, मानवीय भूल चूक और मानवीय गलतियां होती है, उसको दूर करने के लिए। इसके पीछे का सिंपल लॉजिक क्या है? यदि किसी सुपरवाइजर या किसी कॉम्पिटेंट पर्सन का ब्लास्टिंग कार्ड उसके बॉस, मतलब उसके सुपीरियर या किसी अन्य कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जमा कर दिया गया है, दे दिया गया है, वो इस बात का प्रमाण होता है कि उसके बॉस ने उसे ब्लास्टिंग से होने वाले खतरों के बारे में सारी जानकारी दे दिया गया है, और इस प्रमाण में उसके बॉस ने उसके सबऑर्डिनेट से वो कार्ड अपने पास रख लिया है। अब मैं फ्री हो गया। यदि मैं बॉस हूं किसी का, यदि मैंने उसको ब्लास्टिंग से होने वाले खतरों के बारे में सारी जानकारी दे दी, क्या करना है, नहीं करना है, ये सब बता दिया, क्या करने से हमको सुरक्षा मिलेगी, ये बात मैंने बता दिया, और उससे मैंने कार्ड ले लिया, मतलब मैंने अपना काम कर दिया, अब उसका काम बाकी है। ये सिंपल सा लॉजिक है। लेकिन इसमें ब्लास्टिंग से जो इन्वॉल्व होने वाले लोग हैं, उसकी ड्यूटी थी। ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम एक्चुअल क्या होता है उसको हम देखेंगे। पहले इसमें कौन कौन लोग हैं? ब्लास्टिंग का सुपरविजन, ब्लास्टिंग तो सटवार करेगा, लेकिन ब्लास्टिंग का सुपरविजन कौन, किसके सुपरविजन में होगा? जैसे कि ओपन कास्ट में आप लोग देखे होंगे कि वहां पर एक ब्लास्टिंग ऑफिसर नियुक्त होता है, अलग से डिजिग्नेशन होता है। अंडरग्राउंड में कहीं ब्लास्टिंग ऑफिसर का नाम सुना क्या? नहीं। तो क्या यहाँ पे ब्लास्टिंग अफसर नहीं होता है? यहाँ पर भी होता है। जो असिस्टेंट मैनेजर होगा, ही विल बी द ओवरऑल इंचार्ज ऑफ ब्लास्टिंग ऑपरेशन। अंडर हिज सुपरविजन ब्लास्टिंग ऑपरेशन shall be carried out in underground coal mines. That means he is also act as a blasting officer in underground coal mine, same as open cast. ठीक है, लेकिन यहाँ अलग से डेजिग्नेशन नहीं, यहाँ पे सर्कुलर में ही बोल दिया भैया कि जो असिस्टेंट मैनेजर है, जनरली आपके जो शिफ्ट के असिस्टेंट मैनेजर्स होते हैं, शिफ्ट मैनेजर्स होते हैं, ही विल बी एक्ट एज अ ब्लास्टिंग ऑपरेशन। ठीक, तो सबसे पहले कौन कौन आएंगे ब्लास्टिंग ऑपरेशन में संबंधित? कौन कौन है? असिस्टेंट मैनेजर, ओवरमैन, माइनिंग सरदार, एक्सप्लोसिव कैरियर,
अब बारूद देने वाला जो बाबू रहता है, जिसको मैगजीन क्लर्क बोलते हैं, वो भी शामिल है। इन लोग का ड्यूटी दो दो लाइन में देखते हैं, लंबा चौड़ा नहीं देखेंगे, ताकि स्टूडेंट को फायदा हो और जो अंडरग्राउंड कोल माइंस में डायरेक्ट काम कर रहे हैं उन लोग को भी चीजें समझ आए। बुकिश नहीं बनना है। असिस्टेंट मैनेजर का क्या काम है? माइनिंग सरदार, शॉट फायरर, एक्सप्लोसिव कैरियर को ब्लास्टिंग कार्ड प्रोवाइड करवाना, ये उनकी जिम्मेदारी है। ओवरमैन साहब को स्पेयर ब्लास्टिंग कार्ड इशू कर देना है, ताकि जरूरत पड़ने पर फेस पर ओवरमैन जो है ब्लास्टिंग कार्ड इशू कर सके। यदि गार्ड की ज्यादा जरूरत पड़ती है, नॉर्मल से ज्यादा जरूरत पड़ती है, तो उसके पास एक स्पेयर, 2-4 स्पेयर कार्ड रहेगा, एक कंटिजेंसी जुगाड़ रहेगा, कुछ कार्ड उनके पास रहना चाहिए। दूसरी बात, ब्लास्टिंग के लिए जो असिस्टेंट्स की जरूरत पड़ती है शॉट फायरर को, वो एडिक्वेट नंबर में प्रोवाइड कराना भी असिस्टेंट मैनेजर की ड्यूटी में शामिल है। ये हो गया असिस्टेंट मैनेजर साहब की ड्यूटी। रिगार्डिंग ब्लास्टिंग, सिर्फ ब्लास्टिंग की बात चल रही है, पूरा उसका ड्यूटी नहीं बोल रहे हैं। दूसरा आता है ओवरमैन की, ये भी रिगार्डिंग ब्लास्टिंग, पूरा ओवरमैन की ड्यूटी की बात नहीं कर रहे हैं। कई बार सुनते लोग गलत। क्या क्या बताया भैया? ओवरमैन साहब का क्या स्पेयर कार्ड तो अपने पास रखेंगे, क्योंकि असिस्टेंट मैनेजर साहब ने दिया हुआ है। दूसरा काम, वो इस बात को सुनिश्चित करेंगे, इंश्योर करेंगे कि कोई भी व्यक्ति ब्लास्टिंग के कार्य में तब तक ना लगाया जाए जब तक कि उसके पास ब्लास्टिंग कार्ड नहीं है। ब्लास्टिंग कार्ड क्या होता है? अरे कितना छोटा सा कागज का टुकड़ा रहता है जिसपे उसका नाम, डेजिग्नेशन, ये सब लिखा रहता है, ठीक है, उसका एम्प्लॉय कोड, ठीक, कोई एक डिस्क्रिप्शन रहता है, जनरल डिस्क्रिप्शन, ठीक है, और उस ब्लास्टिंग कार्ड पर मैनेजर या सेफ्टी ऑफिसर का सिग्नेचर रहता है, ठीक। ओवरमैन भी हो गया। माइनिंग सरदार क्या करेंगे? माइनिंग सरदार का ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम में अभी हम आगे चर्चा करेंगे, उसमें एक जगह महत्वपूर्ण रोल है माइनिंग सरदार बाबू का, जब ज्वाइनिंग फेस होता है, ठीक है, ज्वाइनिंग फेस के केस में माइनिंग सरदार का प्राइम इंपॉर्टेंस रोल है। और ये जो सर्कुलर है 4 नंबर ऑफ 1996, इसमें भी बोल दिया कि जब दो फेस 10 मीटर के अंदर आ जाए, when two faces are within 10 मीटर ऑफ ईच अदर, एक ये फेस है, एक ये फेस है, दोनों के बीच का पार्टिंग कितना है? सिर्फ 10 मीटर है। एक डिप चल रहा है, एक राइट चल रहा है, ठीक है, या लेवले में चल रहा है, तो एक इधर से लेवल से चल रहा है कि इधर से चला दिया, कई बार उधर ज्वाइनिंग हो गया, तो जनरली वैसा स्थिति कम आता, डीप राइज वाला ही ज्यादा आता है। तो इनके बीच का पार्टिंग कितना बचा? 10 मीटर बचा है। when two faces are within 10 मीटर ऑफ ईच अदर, जब दो फेसेस 10 मीटर के अंदर आ जाए, तब माइनिंग सरदार ब्लास्टिंग ऑपरेशन का सुपरविजन करेंगे, ठीक। 3 केस में बताएंगे ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम को, जिसमें से माइनिंग सरदार का ड्यूटी सिर्फ कहां पता है? ज्वाइनिंग फेस में। सर्कुलर में 10 मीटर बोलता है, रेगुलेशन में ज्वाइनिंग फेस 9 मीटर को बोलता है, तो मैक्सिमम वाले को पकड़ लीजिएगा 10 मीटर को, कभी ऑब्जेक्टिव भी आ जाए तो, ठीक। रेगुलेशन उठा के देखिएगा, वहां पे 9 मीटर लिखा है, ये कुछ कुछ कंफ्लिक्ट है, और सर्कुलर अभी तक 10 मीटर बोलता है, 10 मीटर मान के चलिए, ठीक। अब ड्यूटी किसकी बची? असिस्टेंट मैनेजर का बता दिया, ओवरमैन का भी बता दिया, माइनिंग सरदार का बता दिया, बचा शॉट फायरर, जो सबसे प्राइम इंपॉर्टेंस है, क्योंकि ब्लास्टिंग तो एकरा ही करना है, और जब एकरा करना है तो एकरा भी कुछ ड्यूटी होगा। इसका क्या ड्यूटी है? वो अपनी जो अन्य ड्यूटीज है, शॉट फायरिंग से संबंधित जो भी उसकी अन्य ड्यूटीज है वो तो करेंगे। इसके अलावा सेंट्रीज या गार्ड जिसको बोलते हैं, वो कहां कहां खड़े करना है, किन किन एंट्रीज पे खड़ा करना है,
इसके लिए ओवरमैन और माइनिंग सरदार से चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है। अब ड्यूटीज आता है एक्सप्लोसिव कैरियर, या जिसको हम बोलते हैं, उन्हीं एक्सप्लोसिव कैरियर को हम गार्ड के रूप में अपॉइंट करते हैं, सेंट्रीज के रूप में। संतरी बोलिए, सेंट्रीज बोलिए, सेंट्रीज अंग्रेजी वर्ड है, संतरी हिंदी वर्ड है, गार्ड बोलिए, यही एक्सप्लोसिव कैरियर। तो एक्सप्लोसिव कैरियर का क्या क्या ड्यूटी होगा कि शॉट फायर के द्वारा जो ड्यूटी उनको दिया गया है उसको वो करे, उसके इधर कोई ड्यूटी ना करे। जो शॉट फायर ने उनको कहा गया है वही ड्यूटी करे। जब शॉट फायर ने उनको नियत स्थान पर पोस्ट कर दिया तो उस स्थान को तब तक नहीं छोड़ना है जब तक कि शॉट फायर वहां से हटने के लिए उनको ना कहे। ब्लास्टिंग जोन में, डेंजर जोन में कोई भी व्यक्ति को प्रवेश नहीं करने देगा, और जब उसको पोस्ट कर देगा तो अपना कार्ड निकाल के शॉट फायर को दे देगा। किसको दे देगा? शॉट फायर को। बताया था ना कि शॉट फायर ने उसको बता दिया बेटा अब यहां से हटना नहीं है, यदि हट गए तो कोई अंदर घुस गया तो जो ब्लास्टिंग होगा उसके प्रोजेक्टाइल से किसी को मार चोट लग सकता है। तो खतरा बता दिया, खतरा बता दिया, उसके प्रमाण में शॉट फायर ने एक्सप्लोसिव कैरियर का कार्ड अपने जेब में रख लिया। अब लास्ट आता है मैगजीन क्लर्क। ये सबसे बड़ा ड्यूटी। जैसे ही मैगजीन में जाएंगे एक्सप्लोसिव कैरियर और शॉट फायर, वो देखेगा पहले कि ब्लास्टिंग कार्ड है वो बाबू, तो लोग बोलते थे हाँ है बड़े बाबू, ठीक है, लेकिन सिर्फ इतना करने से काम नहीं चलेगा। बोले है तो बता दो, तो बता देंगे तो ठीक है, सबके पास कार्ड है। जब सबके पास कार्ड है, सारे एक्सप्लोसिव कैरियर के पास, हमारे शॉट फायर के पास कार्ड है, तब वो मैगजीन क्लर्क जो है एक्सप्लोसिव इशू करेंगे, अदरवाइज इशू नहीं करेंगे। यहां तक का हो गया। अब आते हैं हम एक्चुअल ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम पर। एक्चुअल ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम क्या 3 केसेस में लिए हैं। पहला केस ज्वाइनिंग फेस का। ज्वाइनिंग फेस मतलब व्हेन टू फेसेस आर विदिन 10 मीटर ऑफ ईच अदर। एक नॉर्मल ब्लास्टिंग का है। और यदि कई तीसरा केस है मिस फायर हो गया तो हम रिलीविंग होल मारते हैं ना बाबू। वो का लिखा आपके रेगुलेशन में कि 0.6 मीटर मतलब 60 सेंटीमीटर दूर आपको एक रिलीविंग होल मारना है। और इसमें बड़ा मिसकंफ्यूजन है, ठीक है, 60 सेंटीमीटर वाले में। कैसे बोलेंगे? इसमें तो कहीं कंफ्यूजन है, नहीं नजर आ रहा गुरुजी, कंफ्यूजन बोल दिए, जबरदस्ती में है। नहीं, आप लोग जो होल लगाया, आप दूसरा होल लग रहा, उन दोनों के बीच का डिस्टेंस 0.6 मीटर मान रहे हैं। ये नहीं, मेरा होल ऐसा गया है तो इसका अंदर वाला जो सिरा है और जो मैं दूसरा रिलीविंग होल मार रहा हूं उसका अंदर वाला जो सिरा जहां टकराएगा, जहां खत्म होगा, उन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो 0.6 मीटर से कम नहीं होना चाहिए। नॉट लेस देन 0.6 मीटर मतलब 60 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। ये यहाँ जहां आपको फेस में डायरेक्ट दिख रहा हो वहां का बात नहीं बोलता है। क्यों? क्योंकि ठीक है, आपने 2 मीटर दूर मार दिया, दोनों को मिला दिया, जो पहले वाला जो मिसफायर होल है उसमें यदि डिटोनेटर होगा उसमें आपका जाके ड्रिल रॉड फंस जाएगा तो एक्सप्लोजन हो जाएगा, ब्लास्टिंग हो जाएगा वहीं पर। तो आप बचेंगे? नहीं बचेंगे कोई भी। तो इसीलिए अंदर में जहां होल, कोयला के अंदर में आप जब ड्रिल कर रहे तब दोनों जो मिसफायर्ड होल और रिलीविंग होल के बीच का डिस्टेंस नॉट लेस देन 0.6 मीटर होना चाहिए। ठीक, ये बात हो गई है। अब एक्चुअल ब्लास्टिंग वाला केस हम लेते हैं। पहला केस लेते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंस है, ज्वाइनिंग फेस वाला। जब बहुत से पास्ट में ज्वाइनिंग फेस के चलते, ब्लोन थ्रू के चलते, जनरली ब्लोन थ्रू हो गया, ठीक है, ब्लोन आउट शॉट हो गया और एक्सीडेंट हो गया। ब्लोन आउट में ज्यादा नहीं होते, ब्लोन थ्रू मतलब आर पार हो गया, फेस क्या हो गया, पार्टिंग कम था और वो दूसरे तरफ कई बार क्या हुआ, वहां कोई आदमी सपोर्ट कर रहा था,
या कोई दूसरा काम कर रहा था दूसरे तरफ के फेस में, अपोजिट फेस में, या तो क्या कर रहा था, मान लो कहीं वो भी चार्जिंग कर रहा था, पता ही नहीं कि गैप कितना है, इधर ब्लास्टिंग हो गया, वो ब्लोन थ्रू हो गया, आर पार हो गया। तो ब्लोन थ्रू में क्या हुआ, उसने सबको उड़ा दिया, मारचोट लग गया। या उससे नहीं भी हुआ तो वाइब्रेशन से, रूप से या साइड से कोई कोयला का पीस गिर गया, कोई मान लो हल्का फुल्का सेल है वो गिर गया, आदमी को मारचोट लग गया। तो ये ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम तीनों केस में बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ज्वाइनिंग फेज के केस में मेरे हिसाब से, मैं अपना व्यू बोल रहा हूं, मेरे हिसाब से ज्वाइनिंग फेज में ब्लास्टिंग कार्ड एक्सीडेंट को रोकने में बहुत मददगार होता है। इसमें करते क्या है, अब हमको कैसे रहे ज्वाइनिंग फेज, ठीक, ओवरमैन साहब जो है माइनिंग सरदार को और शॉट फायरर को ज्वाइनिंग फेस के बारे में बता देगा कि ये ज्वाइनिंग फेस है, मतलब 10 मीटर के अंदर वाले दो अपोजिट फेस जो 10 मीटर के अंदर वाले फेस है, ठीक है, उनको बता देगा। और माइनिंग सरदार को ये भी बता देगा सब वर्कर के सामने कि अपोजिट फेस को आपको बंद कर देना है, फेंसिंग कर देना है, गैस चेक कर लेना है, पानी वानी तो नहीं है, ये भी व्यवस्था आपको कर लेना है, यदि है तो उसको निकालने का बंदोबस्त कर देना है, ठीक है। ये माइनिंग सरदार को इंस्ट्रक्शन दे देंगे कि आपको एक ही डायरेक्शन में फेस चलाना है, यूनिडायरेक्शनल चलाना, मतलब एक ही तरफ से चलाना है, दोनों तरफ से अब नहीं चलाना है। जब ज्वाइनिंग फेस 10 मीटर के अंदर दो फेस आए तो एक फेस को आपको क्या करना है, बंद कर देना है। फेस को बंद कौन करेगा, माइनिंग सरदार बंद करेगा। उसको क्या करेगा माइनिंग सरदार, एडिक्वेटली फेंस्ड ऑफ कर देगा, मतलब बढ़िया से फेंसिंग कर देगा ताकि कोई भी आदमी उधर ना जाए, ठीक है। और गैस भी चेक कर लेगा, ठीक, इतना कर लिया माइनिंग सरदार ने। अब शॉट फायरर को भी बता दिया ओवरमैन ने, माइनिंग सरदार को बता दिया, तो ओवरमैन ने तो अपना काम कर लिया, खतरा के बारे में जानकारी दे दिया। और जब खतरा के बारे में जो जानकारी दे देगा तो अपने सबऑर्डिनेट का क्या करेगा, कार्ड ले लेगा। तो शॉट फायरर का कार्ड लेगा, थोड़ा ध्यानपूर्वक सुनिएगा, किसका कार्ड लेगा ओवरमैन, शॉट फायरर का कार्ड अपने जेब में ले लेगा कि भैया हमने शॉट फायरर को ज्वाइनिंग फेज के बारे में जानकारी दे दिया, क्या क्या सावधानी लेना है, कहाँ कहाँ गार्ड खड़े करना है, कैसे करना है, फेस को बंद रखना है, ये हमने माइनिंग सरदार को बता दिया। अब माइनिंग सरदार जो है अपोजिट फेस को बंद करवाएगा, फेंसिंग करवा देगा, गैस चेक कर लेगा, और ये करने के बाद वो शॉट फायरर को बोलेगा कि भैया जो अपोजिट फेस है उसको मैंने बंद कर दिया और फेंसिंग कर दिया हूं। तो शॉट फायरर इस बात को सुनिश्चित करने के लिए माइनिंग सरदार का कार्ड अपने पास रख लेगा। यदि आप लोगों ने मेरी बात को स्टार्टिंग में सुना होगा, वहां पे एक बात बोला था कि इस सिस्टम के पीछे सिंपल लॉजिक ये है कि यदि किसी सुपरवाइजर या कॉम्पिटेंट पर्सन का कार्ड अपने बॉस या अन्य किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास है, वो इस बात का प्रमाण है कि उसके बॉस ने उसे ब्लास्टिंग से होने वाले खतरों के बारे में जानकारी दे दिया गया है, बता दिया गया है। तो यहां क्या वर्ड बोला था, बॉस या अन्य कॉम्पिटेंट पर्सन, ये बोला था। तो ये अन्य कॉम्पिटेंट पर्सन क्या है, सिर्फ ज्वाइनिंग के केस में ही ये होता है, और नहीं तो शॉट फायरर का तो सरदार ने ले लिया, सॉरी शॉट फायरर का ओवरमैन ने ले लिया तो बॉस हुआ, शॉट फायरर का ओवरमैन ने ले लिया तो बॉस हो गया। लेकिन यहां पर माइनिंग सरदार बॉस है, माइनिंग सरदार का कार्ड किसने लिया, शॉट फायरर ने, इसीलिए वह अन्य का बॉस या अन्य कॉम्पिटेंट पर्सन बोला गया था, ठीक है। तो माइनिंग सरदार का कार्ड किसने ले लिया, शॉट फायरर ने, इस बात को सुनिश्चित करने के लिए कि अदर फेस जो है, अपोजिट फेस जो है वो बंद है, फेंसिंग कर दिया गया, अब मैं यहां ब्लास्टिंग सुरक्षित तरीके से कर सकता हूं। इतना क्लियर हुआ, क्या क्या बोला, कुछ नहीं बोला। ओवरमैन ने
सिंपल भाषा में आप समझिए जो अभी कुछ बोला। ओवरमैन माइनिंग सरदार सातपार को बताएगा भैया ये फेस ज्वाइनिंग होने वाले हैं, और इस प्रमाण में ओवरमैन सातपार का कार्ड अपने पास ले लेगा। माइनिंग सरदार ओवरमैन ने बता दिया है माइनिंग सरदार को कि भैया फेस बंद करना है, अपोजिट फेस वर्कर के सामने बताएगा, तो वो अपने जाकर के फेस बंद कराएगा, फेंसिंग कराएगा और ये कर देगा। इस बात के प्रमाण में वो अपना कार्ड, माइनिंग सरदार अपना कार्ड सातपार को दे देगी। ठीक है, यहां तक हो गया। अब सातपार जो ओवरमैन सरदार से डिस्कस करके स्टैटिक जगहों पर, आवश्यक जगहों पर, रिक्वायर्ड प्लेसेस पर गार्ड या सेंट्रीज खड़े कर देंगे और माइनिंग सरदार की उपस्थिति में गार्ड पोस्टिंग होगा। और जब गार्ड पोस्टिंग कर दिया, जहां जहां खड़ा किया, उससे उसका कार्ड सातपार अपने पास ले लेगा, इस बात के प्रमाण के लिए कि उसने गार्ड को पर्टिकुलर प्लेस में खड़ा किया है, कि कोई भी आदमी को अंदर नहीं आने देगा और वहां से वार्निंग देगा कि बाबू ब्लास्टिंग हो रहा है, ब्लास्टिंग हो रहा है। ठीक है, नहीं तो कोई बोल देगा हमको तो बोलबो नहीं किया था, हम तो पानी पीने गए थे, बहुत प्यास लग गया था। लेकिन अब नहीं बोल सकते क्योंकि उसका कार्ड जो है, फलनवा का जो कार्ड है सातपार बाबू के पास है, तो फलनवा बोल सकता है कि हम पानी पीने गए थे साहब, नहीं बोल सकता। क्यों? क्योंकि उसको पोस्ट किया, उसके बाद उसका कार्ड ले लिया है। जब सब तरफ से वो अपना ऑल क्लियर सिग्नल ले लेगा कि हाँ सब ठीक ठाक है, तब फिर वो सटफायरिंग करेगा। सटफायरिंग करने के बाद वो अपना फेस का इंस्पेक्शन करेंगे, कोई सॉकेट मिसफायर तो नहीं है। जब उसको लगा कि सब ठीक ठाक है, वो माइनिंग सरदार को खबर करेगा। माइनिंग सरदार जाके सपोर्टिंग ड्रेसिंग का व्यवस्था करेंगे और अब माइनिंग सरदार अपना कार्ड वापस ले लेगा। भैया मेरा ड्यूटी हो गया, आपका ब्लास्टिंग हो गया, वो अपना कार्ड ले लेगा। अब सातपार जो है सभी एक्सप्लोसिव कैरियर के पास जाएगा और बोलेगा आप हट जाओ, आप ब्लास्टिंग हो गया अपना, और उनका कार्ड उनको लौटा देंगे क्योंकि आपका ब्लास्टिंग ऑपरेशन ओवर हो गया। और शिफ्ट के एंड में जब सारा शिफ्ट में ब्लास्टिंग हो गया, तो शिफ्ट के एंड में जो शिफ्ट के शुरुआत में ओवरमैन को काट दिया था सातपार ने, अब वो अपना कार्ड ओवरमैन साहब से ले लेंगे, बोलेंगे अब मेरा सब ड्यूटी हो गया साहब, अब जाते हैं घर, कार्डवा दे दीजिए। तो कार्डवा ले लेंगे और अपना घर चले जाएंगे। ये कौन सा हुआ? जब ज्वाइनिंग के फेस में, यहाँ माइनिंग सरदार भी इन्वॉल्व थे। लेकिन नॉर्मल केस में, नॉर्मल जो हम ब्लास्टिंग करते हैं जहाँ ज्वाइनिंग फेस नहीं है, वहां पर भी ओवरमैन जो है सातपार को बता देंगे भैया यहाँ ब्लास्टिंग करना है, ठीक है, और कोई ज्वाइनिंग फेस नहीं है। ठीक है, तो ये बता दिया। ओवरमैन जो है सातपार से अपना सातपार का कार्ड अपने पास ले लेगा कि मैंने सातपार को कहाँ कहाँ ब्लास्टिंग करना है, क्या सावधानी लेना है, वो सब बता दिया, उस प्रमाण में ले लिया। फिर ब्लास्टिंग के पहले सेंटर खड़ा कर देगा सातपार, उनका कार्ड ले लेगा। जब ब्लास्टिंग खत्म हो गया, सब सेफ है, तो उनको अपनी जगह से हटा देगा और उनका कार्ड उनको वापस कर देगा एक्सप्लोसिव कैरियर को। अब तीसरा केस आता है, मिसफायर है, वहां पर उसको रिलीविंग करना है। ठीक है, रिलीविंग करना है, मिसफायर को रिलीविंग करना है। तो जो हम रिलीविंग होल ड्रिल करते हैं, उस केस में यदि जितने ऐसे फेसेस है तो उनको रिलीविंग करेंगे। सातपार खड़े होकर के, जिस सातपार के डायरेक्शन में पहला मेन ब्लास्टिंग का जो होल का डायरेक्शन था उसको पता है, वो रिलीविंग के टाइम भी खड़ा रहेगा ताकि वो होल के अंदर, फेस के अंदर में 0.6 मीटर से कम दूरी पे वो रिलीविंग होल नहीं रहना चाहिए, मतलब उससे दूर रहना चाहिए। वो बात को इंश्योर करने के लिए उसका भी ब्लास्टिंग कर दिया, सब हो गया। अब तब तक ओवरमैन सातपार को कार्ड नहीं देंगे जब तक कि जितने फेसेस में
मिसफायर डील किया गया, उसके 2/3 पेसेस का ज्वाइंट इंस्पेक्शन नहीं कर लिया। वरमैन और सरकार ने मिल करके उनका सबका इंस्पेक्शन नहीं कर लिया गया। जब कर लिया, जब देखा सब ठीक ठाक है, तब वरमैन जो है सरकार को अपना कार्ड शिफ्ट के एंड में दे देंगे, सब अपने अपने घर चले, सुरक्षित चले। तो ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम का इस्तेमाल कीजिए। कोई बहुत बड़ा थियरी तो है नहीं, बहुत बड़ा मेहनत नहीं है, कोई पैसा खर्चा नहीं होता है, लेकिन सिस्टम इंप्रूवमेंट होता है, सेफ्टी इंश्योर होता है। उसके बावजूद हम क्यों नहीं करते, ये समझ से परे है। थैंक यू।